I am Ruchita Rana and welcome to my YouTube channel Cooking Twister. Today I show you easy and simple recipe to boost your immune system. So let's start it. सबसे पहले हमें एक पैन में 2 कप पानी लेना है और इसे थोड़ा बॉईल होने देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। तो अब इसी टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च। हमें यहाँ पे लगभग ½ टीस्पून काली मिर्च ले रखी है। अब हमें इसे क्रश कर देना है। इसमें ऐड करेंगे लौंग के हमने यहाँ पे ले रखे हैं 7 से 8 पीस। इसमें ऐड करना है सिनेमन स्टिक। यहाँ पे मैंने 2 छोटी सिनेमन स्टिक ले रखी है। इसमें ऐड करेंगे तेज पत्ता। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज के 2 तेज पत्ते ले रखे हैं, आप एक भी ऐड कर सकते हैं। ऐड करेंगे जिंजर। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने किस साइज की जिंजर ले रखी है। हमें इसे ग्रेट करके ऐड कर देना है। इसमें ऐड करना है तुलसी पत्ता, बेसिल लीव्स। हम अब इसे ऐड कर देते हैं। हमें इसे अच्छी तरीके से बॉईल कर लेना है जब तक ये हाफ क्वांटिटी ना हो जाए इसकी। ये बॉईल होके बिल्कुल आधा हो जाना चाहिए। देन उसके बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। फिर हम इसे स्ट्रेन कर देंगे और ये पीने के लिए रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे काढ़ा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। स्क्वीज करेंगे ½ लेमन। हमें इस साइज का लेमन लेना है। तो यहाँ पे ये जो काढ़ा है वो बनकर तैयार हो चुका है। मैं आपको क्वांटिटी बता देती हूँ कितनी चम्मच आपको इसे लेना है। तो यहाँ पे आपको इसे लेना है 2 चम्मच सुबह, दोपहर और शाम। सबसे इम्पोर्टेंट चीज, हमने यहाँ पे जो काढ़ा बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स यूज करे थे, हमने उसे वेस्ट नहीं करना है। हम इसे यूज करेंगे किसी भी सब्जी बनाने में। जो भी सब्जी आप दोपहर या शाम को बनाने वाले हैं, आप उसमें इसे यूज करिए। सब्जी है उसका जो फ्लेवर है वो इनहेंस करेगा। सो प्लीज इसे वेस्ट मत करिएगा। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं आवर सेकंड इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। ये 1 ग्लास दूध और साथ में हमें चाहिए यहाँ पे हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैंने ½ टीस्पून ले रखा है हल्दी पाउडर। पहले हमें एक पैन में दूध गर्म कर लेना है। हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर ½ टीस्पून और इसे कर लेते हैं मिक्स। फॉर स्वीटनेस आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं और हनी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं इसे शुगर ही लेना पसंद करूंगी, तो मैं इसे विदाउट शुगर ही एंजॉय करूंगी। आप इसमें शुगर एंड हनी ऐड कर सकते हैं। और हमें इसे एंजॉय करना है ½ एन आवर पहले। सोने के जो आपका स्लीपिंग टाइम है उससे आधे घंटे पहले आप दूध को पी लीजिए। ये देखिए ये बॉईल हो चुका है। हम गैस फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अवर हल्दी वाला दूध इज रेडी टू सर्व। बस दूध इज वेरी इजी टू प्रिपेयर। तो आपको बस हल्दी लेनी है, दूध लेना है। अगर आपको इसके अंदर ऐड करना है चीनी तो चीनी यूज करिए, हनी ऐड करना है तो हनी यूज करिए। तो ये रेडी हो चुका है हल्दी वाला दूध। रोज बनाइए और रोज पीजिए। Hey guys, thank you for watching my video. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एंड stay safe.